दोस्तों आज के इस वीडियो में हम AMD का सबसे पावरफुल गेमिंग सिस्टम बिल्ड करने वाले हैं एज वेल एज हमारी चैनल का भी सबसे पावरफुल और सबसे बेस्ट गेमिंग सिस्टम ये होगा। आज से पहले हमने पास्ट में काफ़ी सिस्टम बिल्ड किए हैं जिसमें से कुछ गेमिंग सिस्टम भी थे, लेकिन इससे पावरफुल सिस्टम अभी तक हमने बिल्ड किया नहीं है। तो ये हमारी चैनल का एज वेल एज AMD का सबसे पावरफुल और सबसे बेस्ट गेमिंग सिस्टम होने वाला है। इस पर्टिकुलर बिल्ड के लिए जो CPU मैंने सिलेक्ट किया है वो है AMD Ryzen 5 थर्ड जनरेशन का 3500 6 कोर 6 थ्रेड वाला CPU है, जो कि गेमिंग में बहुत ही फिनोमिनल CPU है। इस पर्टिकुलर प्राइस में डेफिनेटली इससे भी बढ़िया CPUs हैं जो कि गेमिंग में इससे भी बेटर परफॉर्म करते हैं। AMD के ही CPUs हैं और इंटेल के भी हैं, लेकिन उनकी प्राइस काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर मैं 3600 की बात करूं, 3700 की बात करूं या 3800 की बात करूं, या इंटेल साइड बात करें तो जो 9700 है और 9900 है वो डेफिनेटली इससे बेटर परफॉर्म करते हैं। लेकिन इस पर्टिकुलर प्राइस में इससे बढ़िया परफॉर्म करने वाला 10-11 हज़ार की रेंज में इससे बढ़िया परफॉर्म करने वाला CPU कोई नहीं है। और रही बात इंटेल के गेमिंग किंग की यानी कि 9400F की, तो मैं उस पर ऑलरेडी अलग से सेपरेट वीडियो बना के आपको पास्ट में ही समझा चुका हूँ कि ये CPU डेफिनेटली 9400 को और 9100 को आराम से गेमिंग में बीट कर देता है, और इसीलिए हमने इस पर्टिकुलर बिल्ड के लिए इसको सिलेक्ट किया है। बहुत ही फिनोमिनल CPU है, पैसा वसूल CPU भी आप इसे कह सकते हो। 10-11 हज़ार की रेंज में इससे बढ़िया CPU अभी मार्केट में है नहीं। तो CPU की बात हो गई। उसके बाद बात करते हैं मदरबोर्ड की। अब ये जो CPU है ना वो थर्ड जेन का CPU है, लेकिन थर्ड जेन में अभी भी जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा था तो AMD ने जो उसका बजट चिपसेट है यानी कि B550 रिलीज़ नहीं किया है, और इसीलिए अभी भी हमें इसके साथ हमें B450 ही यूज़ करना पड़ेगा। अगर आप इस वीडियो को फ्यूचर में कभी देख रहे हो तो और B550 आ चुका है तो डेफिनेटली गो विथ B550, बहुत ही अच्छा मदरबोर्ड होगा। लेकिन अगर अभी बिल्ड कर रहे हो तो आपको मतलब हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है कि B450 के अलावा, ठीक है। तो B450 का आप कोई भी मदरबोर्ड ले लो, ये तो मैं यहाँ पे सिर्फ आपको रेफरेंस के लिए दिखा रहा हूँ। अमेज़ॉन पे मैंने ढूंढा तो B450 का ये सबसे बढ़िया मदरबोर्ड मुझे लगता है, प्राइस टू परफॉर्मेंस और ये जो सारे फीचर्स मिलते हैं मदरबोर्ड में उसको कंसिडर करते हुए। अगर आपको कोई और किसी और कंपनी का इससे भी सस्ता मिल जाता है किसी और ब्रांड का, लेकिन वो B450 होना चाहिए, तो डेफिनेटली आप उसके साथ भी जा सकते हैं, ठीक है। तो मदरबोर्ड की चॉइस में कम्प्लीटली आप पे छोड़ता हूँ। उसके बाद बात करते हैं रैम की। तो रैम में हम यूज़ करेंगे और हमारा जो ऑलरेडी फेवरेट है कोर्सर वेंजेंस LPX 8GB का DDR4 3000 मेगाहर्ट्ज़ का एक सिंगल मॉड्यूल। अब आप में से बहुत सारे लोग यहाँ पे ये भी बोलेंगे कि सर ड्यूअल चैनल का सपोर्ट है तो क्यों नहीं यूज़ करते हो, लेकिन अभी अगर मैं बात करूँ ना बिल्कुल रियल लाइफ बात करें तो 8GB की अगर आप किट परचेज़ करने जाओगे ना तो उसकी प्राइस काफ़ी बढ़ जाती है। मतलब 4-4GB के 2 मॉड्यूल जिसमें हो और उसकी फ्रीक्वेंसी 3000 मेगाहर्ट्ज़ हो तो उसकी प्राइस काफ़ी बढ़ जाएगी। तो मुझे नहीं लगता कि रैम में इतने पैसे डालने चाहिए। 8GB की जो स्पेस है वो मोर देन इनफ है किसी भी गेमिंग सिनारियो में। और यहाँ पे ड्यूअल चैनल की बात रही तो यहाँ पे ड्यूअल चैनल का सपोर्ट आपको नहीं मिलेगा, लेकिन 3000 में ये रैम मोर देन इनफ है, ठीक है। तो गेमिंग परफॉर्मेंस में इतना कोई खास फ़र्क नहीं पड़ेगा। मतलब मैं समझाना आपको ये चाहता हूँ, अगर आप यहाँ पे ड्यूअल चैनल वाला कोई किट देखते हो 8GB का और उसमें आप 2-3 हज़ार रुपये ज़्यादा डाल के वो लेते हो, उससे अच्छा है आपको 2-3 हज़ार रुपये ज़्यादा डाल के GPU में इन्वेस्ट करने चाहिए, ताकि जो फ्रेम है वो तो GPU रेंडर करने वाला है, ठीक है। डेफिनेटली सिंगल चैनल से ड्यूअल चैनल में जाते हैं तो फ़र्क पड़ता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, मैंने पास में वीडियो बना के मैंने खुद ही आपको बोला है कि फ़र्क पड़ता है। लेकिन अभी जो प्राइस चल रही है ना उसके हिसाब से मैं सिंगल चैनल को ही मतलब सिलेक्ट करूँगा, ठीक है। तो 3000 रुपये में 3000 मेगाहर्ट्ज़ की ये DDR4 रैम सबसे बढ़िया है कोर्सर की। उसके बाद बात आती है SSD की। तो हमारे पास यहाँ पे 2 ऑप्शन हो जाते हैं। चाहे तो हम बजट अगर टाइट है आपका तो आप SATA SSD यूज़ कर सकते हो, और अगर आपका बजट अलाउ करता है और 1400-1500 ज़्यादा डाल सकते हो तो फिर डेफिनेटली आपको इस पर्टिकुलर SSD के साथ जाना चाहिए M.2 NVMe के साथ, ठीक है। और इससे भी बेटर कोई आपको मिलती है आपकी ऑफलाइन मार्केट में M.2 NVMe, तो डेफिनेटली आपको M.2 NVMe के साथ जाना चाहिए, आपको ओवरऑल बेटर परफॉर्मेंस मिलेगा। उसके बाद बात करते हैं GPU की। तो ये अभी हमारे पास GPU में ना बहुत सारे ऑप्शन हैं, मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, ठीक है। तो अभी हम AMD का कोई भी GPU सिलेक्ट नहीं कर रहे हैं। उसके 2 रीज़न है, मैं बता देता हूँ। 5500 की बात करें तो वो ओवर प्राइज्ड लॉन्च हुआ है तो उसको तो हम निकाल ही देंगे, ठीक है। और जो 5600 है वो बहुत अच्छा GPU है, मैं ऑनेस्टली कह रहा हूँ, लेकिन एक बहुत बड़ी गड़बड़ी हो गई है उसकी वजह से अभी उसको लेना सही बात नहीं होगी अभी के लिए। फ्यूचर में अगर कभी बिल्ड कर रहे हो 3-4 महीने के बाद तो डेफिनेटली
5600 जो है वो बहुत अच्छा GPU है, लेकिन अभी मैं यहाँ पे 1660 सुपर को सिलेक्ट कर रहा हूँ। 18-19 हज़ार की रेंज में ये GPU बहुत ही बढ़िया GPU है। और अगर आपका बजट अलाउ करता है और आप हायर जा सकते हो तो फिर आप 1660 Ti के साथ जाना, और उससे भी हायर जाना चाहते हो तो आप 2060 के साथ भी जा सकते हो। ये कोई भी GPU CPU को बॉटलनेक नहीं करेगा, तो मतलब कोई इशू है नहीं कि CPU बॉटलनेक होगा या GPU बॉटलनेक होगा, ऐसा नहीं होगा। ये तीनों के तीनों GPU, इवन मैं तो ये भी कहूँगा कि 2060 सुपर भी आप इस पर्टिकुलर CPU के साथ चला सकते हो, कोई इशू नहीं आएगा, क्योंकि ये CPU रियली में बहुत पावरफुल CPU है। तो अगर आप अल्टीमेट 1080p गेमिंग सिस्टम बनाने की सोच रहे हो ना, तो मुझे नहीं लगता कि आपको 1660 Ti से ज़्यादा जाने की ज़रूरत है। लेकिन अगर आप उससे भी हायर जाना चाहते हो तो मैं आपको ऑप्शन दे रहा हूँ, ठीक है। तो GPU का सिलेक्शन हो गया। उसके बाद बात करते हैं पावर सप्लाई की। तो पावर सप्लाई में हमें, अगर हम NVIDIA का कोई भी ग्राफिक्स कार्ड लगाते हैं तो मुझे नहीं लगता कि 450 वॉट से ज़्यादा जाने की ज़रूरत है। लेकिन फिर भी अगर आपका मन करता है तो 500 या 550 वॉट का पावर सप्लाई लगा लेना। मैं यहाँ पे आपको ये जो कोर्सेर का है VS450 वो आपको रेकमेंड कर रहा हूँ, ठीक है। काफ़ी अच्छे कोर्सेर के पावर सप्लाई काफ़ी अच्छे होते हैं और काफ़ी उनकी गारंटी वारंटी भी काफ़ी अच्छी होती है। तो ये सारे पार्ट्स हैं जो मैंने सिलेक्ट किए हैं। अब इसमें ज़रूरी नहीं है कि ये जो मैंने आपको बोला है वही आप लगाओ, ठीक है। मैं ये हर सिस्टम बिल्ड में कहता हूँ कि आप अपने हिसाब से भी मॉडिफिकेशन कर सकते हो। बस एक ही चीज़ है जो मैं आपको बदलने के लिए मना करूँगा, वो है CPU, ठीक है। इसके अलावा आपको मदरबोर्ड चेंज करना है, रैम चेंज करनी है, SSD, GPU जो मर्ज़ी चेंज कर सकते हो, लेकिन वो भी सोच समझ के, मतलब जो मर्ज़ी, मतलब कुछ भी मत लगा देना, ठीक है। CPU यही रखना। जैसे मैंने कहा ये मदरबोर्ड में कोई और इससे बेटर मिल जाता है इससे कम प्राइस में तो वो ले लेना। फिर रैम में अगर आप ड्यूअल चैनल में जाना ही चाहते हो और आपको मतलब मेरी ये जो मैंने यहाँ पे जो लॉजिक बताया या जो रीजनिंग दिया है इस सिंगल मॉड्यूल को यूज़ करने का, वो अगर आपको सही नहीं लगता है कि नहीं सर गलत बोल रहे हो तो और ड्यूअल चैनल में जाना ही है तो फिर ड्यूअल चैनल वाली कोई किट परचेज़ कर लेना, ठीक है। थोड़े से पैसे बढ़ जाएंगे लेकिन थोड़ा सा परफॉर्मेंस भी आपको मिलेगा। उसके बाद SSD में जैसे मैंने कहा, अगर दोनों ऑप्शन है। अगर आपको SATA SSD लेनी है तो ये लगा सकते हो। SATA में बड़े में जाना है, मतलब ये तो 240 GB की है, आपको 500 GB या 1 TB में जाना है तो भी जा सकते हो, ठीक है। और ऐसे ही अगर आपका बजट अलाउ करता है और इसमें M.2 NVMe में भी आपको 500 GB या 1 TB में जाना है तो जा सकते हो। या फिर इसको छोटी सी, मतलब ये 250 GB वाली लगा के एक हार्ड ड्राइव, बड़ी सी हार्ड ड्राइव लगा सकते हो जहाँ पर आप अपना डेटा भी स्टोर कर सकते हो। GPU का तो ऑलरेडी मैं बोल चुका हूँ। आई होप कि समझ में आ गया होगा। बहुत सारे GPUs अभी अच्छे GPUs डील में चल रहे हैं तो उसको भी देखना। अब ये सारे के सारे जो पार्ट्स हैं ना, उनकी एक विश लिस्ट बना के मैंने एक सिंगल लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दूंगा। उसको ओपन करके ये सारे के सारे पार्ट्स आप देख सकते हो। ख़रीदना चाहो तो ख़रीद भी सकते हो, कंपेयर करना चाहो कंपेयर कर सकते हो, ठीक है। जो मर्ज़ी कर सकते हो। और अभी भी मैं इस पर्टिकुलर बिल्ड पे थोड़ा सा और रिसर्च कर रहा हूँ और भी अच्छे पार्ट्स मुझे मिलेंगे तो मैं इस विश लिस्ट में ऐड करूँगा। अभी तो मैंने थोड़े से ही किए हैं लेकिन और भी ऐड कर दूँगा। सो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम आया होगा। और अभी अगर आपको सिस्टम बिल्ड करना है तो ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगेगा। लेकिन फिर भी कोई चीज़ है, कोई क्वेश्चन है, नहीं समझ में आया है तो पूछिए, आई विल डेफिनेटली आंसर यू। थैंक यू सो मच।